صلی اللہ علیہ حبیب ہی محمد علیہ وسلم، سلام ہو سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کے اہل پاک پر۔ ویورز، ویلکم کرتا ہوں آپ کو آپ کے اپنے چینل ایگرو کنسلٹنٹ ضیاء میں۔ آنے والے نئے دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، اللہ تعالیٰ آپ کے گھروں میں خیر و برکت نازل فرمائے۔ تو پیاز کے فرٹیلائزر پلان کے بارے میں آج ایک انٹرنیشنل ریویو پیش کرنے جا رہا ہوں۔ یہ ریویو پیش کرنے سے پہلے میں آپ کو انٹروڈکشن کروا دوں کہ فرٹیلائزر پلان کو ڈیزائن کرتے وقت بہت ساری چیزیں مد نظر رکھنی پڑتی ہیں۔ ہم کیا کہتے ہیں جی، ایکڑ کی کھاد بتا دیں۔ ایکڑ کی کھاد پیاز کی آپ کسی بھی طرح نہیں بتا سکتے۔ کوئی بندہ اس کو رجر پہ لگا رہا ہے، کوئی بندہ اس کو بیڈ پہ لگا رہا ہے، کوئی فلیٹ سوئنگ کر رہا ہے۔ قطاریں زیادہ ہوتی ہیں، کہیں قطاریں زیادہ ہیں، کہیں پودے زیادہ ہیں۔ پودے کا پودے سے جو مناسب فاصلہ ہے وہ 3 انچ کافی ہے۔ 3 انچ پودے سے پودے کا فاصلہ رکھیں۔ اب قطار سے قطار کے فاصلے کا دار و مدار آپ کے سوئنگ میتھڈ پہ ہے۔ میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ آپ زیادہ سے زیادہ قطاریں اپنے کھیت میں پیاز کی لگائیں۔ جتنی زیادہ قطاریں آپ اپنے کھیت میں لگائیں گے اتنی ہی اچھی پیداوار لے سکیں گے۔ روایت یہ ہے کہ رجر لگا دیا، اس کی دونوں سائڈوں پہ قطاریں لگا دیں، یا بیڈ پہ لگا دیا، اس کی دونوں سائڈوں پہ قطاریں لگا دی۔ جو ترقی پسند کاشتکار ہیں وہ موسٹلی بیڈ پہ لگا کر زیادہ قطاریں اوپر لگاتے ہیں۔ کچھ دوست 4 قطاریں لگاتے ہیں، کچھ لوگ 8-8 قطاریں بھی لگاتے ہیں، کیونکہ بیڈ کا سائز ویری کرتا ہے۔ بیڈ کے حساب سے جتنی قطاریں لگ سکتی ہیں دوست لگانے کی کوشش کرتے ہیں۔ پودے سے پودے کا فاصلہ بار بار بتا رہا ہوں کہ 3 انچ کافی ہے، یعنی 3 انچ پہ پودے سے پودا لگا دیں۔ قطار کا بھی فاصلہ 3 سے 4 انچ رکھ لیں، کافی ہے۔ آپ کھیلی پہ بھی اگر پیاز لگا رہے ہیں تو 2 قطاریں لگا سکتے ہیں۔ آپ پلانٹر کے ساتھ بیڈ پہ لگا رہے ہیں تو 3-3 انچ کے فاصلے پہ آپ جتنی بیڈ کا سائز ہے اتنی قطاریں ڈیزائن کر لیں۔ لیکن فرٹیلائزر پلان کیسے ڈیزائن کرنا ہے یہ بڑا کریٹیکل ہے۔ سب سے پہلے تو یہ بتا دوں کہ جن دوستوں کو سمجھ نہ آئے وہ میرے سے فرٹیلائزر اپنے فیلڈ کا ڈیزائن کروا سکتے ہیں، لیکن اس کی بہرحال ہم فیس لیں گے کیونکہ اس پہ کافی تگدو کرنی پڑتی ہے۔ اب آ جاتا ہے کہ انٹرنیشنل لیول پر جو فرٹیلائزر کی ریکمنڈیشن ہے، کیونکہ ہم نے پیاز میں سے لینی ہوتی ہے اچھی پیداوار، اور پیاز میں سے اچھی پیداوار لینے کے لیے ہمیں کچھ انٹرنیشنل ریسرچ انسٹیٹیوٹ کے اداروں کی کچھ تحقیقات جو ہوتی ہیں ان کو مد نظر رکھنا پڑتا ہے۔ ہم اپنے علاقوں میں جو روایت چل رہی ہوتی ہے اس سے ہٹ کے جب تک نہیں چلیں گے ہم اچھی پیداوار نہیں لے سکتے۔ قطاریں موسٹلی جو منیمم، جن کے حساب سے آج میں یہ پلان ڈیزائن کر رہا ہوں، جو فرٹیلائزر پلان بتا رہا ہوں، یہ تقریباً 160 سے لے کے 180 قطار تک اگر آپ کے ایکڑ میں ہے تو یہ پلان اس کھیت کے لیے ہے۔ اگر قطاریں زیادہ ہیں تو کھاد کو اس حساب سے آپ نے بڑھا لینا ہے۔ آپ نے ریشو رکھنی ہے 100-50-150 کی، یہ پوائنٹ بڑا کریٹیکل ہے۔ نائٹروجن آپ نے اگر 100 کلو دینی ہے، یہ ریشو بتا رہا ہوں، نائٹروجن اگر آپ نے 100 کلو دینی ہے تو فاسفورس 50 کلو کافی ہے، لیکن پوٹاش آپ نے اتنی دینی ہے کہ جتنی آپ کی فاسفورس اور نائٹروجن مل کے بنتی ہے نا، اتنی آپ نے پوٹاش دینی ہے۔ یہ آج تک آپ کو کسی نے بھی نہیں بتایا ہوگا، اور جب تک آپ پوٹاش نائٹروجن اور فاسفورس کے برابر نہیں دیں گے، دونوں کو ملا کے جتنی مقدار بنتی ہے اتنی پوٹاش جب تک آپ نہیں دیں گے آپ کے پیاز کا سائز اچھا نہیں بنے گا۔ وجہ کیا ہے کہ اگر آپ پوٹاش 100 کلو دے دیتے ہیں یا 150 کلو دے دیتے ہیں اور نائٹروجن آپ 50 کلو دے رہے ہیں، تو پھر پوٹاش کے بھلے 200 کلو بھی ڈال دیں گے آپ کو اچھا رزلٹ نہیں ملے گا۔ اس کی یہ ریشو رکھنا بڑا ضروری ہے، یہ ریشو رکھنا بڑا ضروری ہے۔ دنیا میں فرٹیلائزر کے لیول پر اور خاص طور پر پوٹاش کی جب ہم بات کرتے ہیں تو انٹرنیشنل پوٹاش ریسرچ انسٹیٹیوٹ کی تحقیق اونین پہ جو ہے اس میں یہی ہے کہ نائٹروجن اور فاسفورس جتنی مل کے بنتی ہے اتنے کے برابر آپ نے پوٹاش دینی ہے۔ سادہ سی ایک تو بات میں نے آپ کو یہ بتا دی ہے۔ اب کھاد کا شیڈول ٹوٹل بنے گا کیا، اس کے بارے میں آپ کو بتا دیتا ہوں، لیکن کھاد کے شیڈول بتانے سے پہلے ایک کی پوائنٹ بھی ذہن میں رکھ لیں کہ اپنی فصل کو 45 دن کے حساب سے ڈیزائن کر لیں۔ 45 دن سے پہلے پہلے آپ نے نائٹروجن اور فاسفورس دے دینی ہے، 45 دن کے بعد آپ نے صرف پوٹاش دینی ہے۔ پوٹاش کی کچھ ڈوز آپ نے 45 دن سے پہلے بھی دینی ہے، وہ میں آپ کو پورا پلان بتاؤں گا، لیکن 45 دن کے بعد آپ نے صرف پوٹاش دینی ہے، پھر آپ نے نائٹروجن نہیں دینی ہے، کم از کم نائٹروجن آپ نے نہیں دینی ہے۔ فاسفورس کی ایک قسط آپ دے سکتے ہیں، لیکن نائٹروجن آپ نے 45 سے 50 دن پہ مکمل کر دینی ہے اپنی فصل کی، تاکہ پودے کا
शायद बढ़ जाए। पौधा अपना कद बना ले, जड़ का जाल अच्छी तरह डेवलप कर ले, उसके बाद फिर उसने बल्ब बनाना है। 45 से 50 दिन के बाद वो सारा जोर अपना बल्ब बनाने पे लगाए, यानी प्याज का साइज बढ़े, फिर उसमें पोटाश का किरदार आपको नजर आएगा। और 3 इंच पौधे क्या पौधे से फासला रखे, रेशो मैंने खाद की बता दी है। सबसे पहले हम प्याज की सोइंग की या बजाई की खाद के बारे में बात करेंगे। बजाई की खाद में आपने बोरान 3 किलो कम अज कम इस्तेमाल करना है। बोरान इस फर्टिलाइजर प्लान में बड़ा क्रिटिकल रोल प्ले करेगा, प्याज के लिए बड़ा जरूरी है। SOP का आपने 1 बैग 50 किलो वाली 1 बोरी, SSP 18% वाली या BOP इसके 2 बैग और KN गुआरा का 1 बैग देना है। ये आपकी टोटल बजाई की खाद बनेगी। ये जमीन में मिक्स करके उसके बाद आप खेलियां या बैटन निकालें और उसके बाद अपनी पनीरी मुंतकल करें। जब पनीरी मुंतकल कर लें, बेहतर तो यह है कि पानी देने के बाद पनीरी मुंतकल करें, क्योंकि एक तो पानी का लेवल सेट हो जाता है, वरना क्या होता है कि हम पहले पनीरी लगा लेते हैं, पनीरी की शिफ्टिंग के बाद जब पानी देते हैं तो किसी जगह पे जमीन नीची होती है, किसी से ऊपर होती है, कहीं प्याज डूब जाता है, कहीं से पानी नहीं पहुंच रहा होता। तो बेहतर यह है कि लेजर लेवल अगर हो जाए तो बहुत अच्छी बात है, अगर लेजर लेवल नहीं है तो आप पहले पानी दें, उसके बाद आप अपने खेत में पनीरी मुंतकल करें। पनीरी मुंतकल करने के 24 घंटे के अंदर अंदर आप ऑक्सीफिन का स्प्रे कर लें। ये आपको मार्केट से बड़ी आसानी से मिल जाती है। ऑक्सीफिन का स्प्रे कर लें आप, ये बेहतरीन आपको कंट्रोल देगी, प्री इमरजेंस के तौर पर भी अच्छा इसका रिजल्ट आपको मिल जाएगा। इसके अलावा आपको दीगर जो काटन वाले कपास के लिए जो हमारे प्री इमरजेंस प्रोडक्ट हैं, सारी कंपनीज के पास अवेलेबल हैं, ओरिगा, टारजन या तारा, जितने भी या तफत मरकज एहसान क्रॉप है, सबके पास अवेलेबल है, उन्हें भी आप कर सकते हैं। प्री इमरजेंस में आप कोई भी प्रोडक्ट शुरू में जो काटन के लिए हम रिकमेंड करते हैं वही इस्तेमाल कर सकते हैं, या ऑक्सीफिन अगर कर लें तो वो प्याज के लिए स्पेसिफिक है। उसका ये फायदा हो जाता है कि डीले से भी काफ़ी हद तक सुप्रेशन मिल जाती है, कंट्रोल मिल जाता है। अब आते हैं आगे फर्टिलाइजर का प्लान हमने क्या लेके चलना है। अच्छे प्याज के लिए जो आपका पहला 20 दिन का टाइम है, ये जहन में रखिएगा, ये क्रिटिकल टाइम मैं ऐसे कहता हूँ, 20 दिन का जो टाइम है ये क्रिटिकल है। 20 दिन जो पहले हैं, 20 दिन में आपने ह्यूमिक एसिड की एक एप्लीकेशन करनी है। ह्यूमिक एसिड अच्छी कंपनी का होना चाहिए, और अगर आर्जीविट अगर आप इस्तेमाल कर लें या ऑर्गेनिक्स 77 आप इस्तेमाल कर लें तो वो भी बेहतर ऑप्शन है, वो भी बेहतर ऑप्शन है। और 2 किलो सल्फर आपने इसके साथ मिक्स करना है, 2 किलो सल्फर और राइजोफास की एक एप्लीकेशन आपने इसी मरले पर कर देनी है। खाद आपने 20 दिन के टाइम पर नहीं देनी है कोई भी, और यानी 15 से 20 दिन के टाइम पे खाद आप ना भी दें तो कोई मसला नहीं है। कुछ दोस्त 15 दिन बाद दे रहे होंगे, कुछ 20 दिन बाद, 18 दिन बाद, यानी यह कि 20 दिन तक आप ऑर्गेनिक मैटर, राइजोफास और सल्फर की एक एप्लीकेशन जो है वो यकीनी बना लेंगे। इस मरले पर आप कोई अच्छा फंजीसाइड भी हिफ्ज़े मातकदम के तौर पर फ्लड कर सकते हैं ताकि आपकी फसल बीमारियों से महफूज रहे। इसके लिए आप ट्राइकोडर्मा का इस्तेमाल कर सकते हैं, ट्राइकोडर्मा अगर आप इस्तेमाल कर लें तो कदरे बेहतर आ जाएगा। जब आपकी फसल 20 से 30 दिन के दरमियान पहुंच रही हो, ये कमोबेश हो सकते हैं दिन, मैं बार बार आपको बता रहा हूं कि 18 से 25 दिन भी कह सकते हैं इसको, यानी ये एप्लीकेशन जब आपकी जो क्रिटिकल एप्लीकेशन है ये मुकम्मल हो गई है, तो आप पहली फर्टिलाइजर आपने देनी है 1 बैग यूरिया का, यूरिया पूरी 1 बोरी आपने देनी है, अल्ट्रा बूस्ट 1 पैक देना है, और यहां पर P44 वाटर सॉल्युबल पानी में हल पदीर जो फॉस्फोरस है वो 12 किलो देनी है आपने। ये समझ लें कि एक बड़ी एफिशिएंट आपकी फर्टिलाइजर एप्लीकेशन बन जाएगी। P44 आपने कम से कम 12 किलो आपने लाजमी देनी है, 15 किलो भी दे सकते हैं, क्योंकि इस मरले पर इसे फास्फोरस ज्यादा से ज्यादा चाहिए, ये ध्यान में रखिएगा, और नाइट्रोजन ज्यादा से ज्यादा चाहिए। ये मरला है बेसिकली NP का, नाइट्रोजन और फॉस्फोरस का। और इसी मरले पर आपने जिंक का फोलियर स्प्रे करना है, ये मैं बड़ा करके लिख रहा हूँ, ये बड़ा अहम स्प्रे होता है फोलियर जिंक का स्प्रे। ये आप NKZ का स्प्रे कर सकते हैं, हेडलैंड जिंक का स्प्रे कर सकते हैं, आप लिबरल जिंक का स्प्रे कर सकते हैं। जब आपकी फसल 40 से 45 दिन के दरमियान पहुंच जाएगी तो उस मरले पर आपने कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट 1/2 बोरी या 1/2 बोरी दे देनी है, आधी बोरी से भी काम चल जाएगा। अगर पॉपुलेशन ज़्यादा है तो डेफिनेटली खाद डबल हो जाएगी, लेकिन आप आधी से 1/2 बोरी KN गुआरा या कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट की दे सकते हैं। अगर ये ना मिले तो आप यूरिया भी दे सकते हैं, अमोनियम सल्फेट भी दे सकते हैं। यहाँ पर आपने फास्फोरस जो वाटर सॉल्युबल या पानी में हल पदीर है वो फिर 12 किलो की एक एप्लीकेशन करनी है।
20 से 45 दिन के दरमियान ये एक महीने का कम ओबेस्ट टाइम बनता है। इसमें आपने फास्फोरस जो वाटर सॉल्युबल है 25 किलो इस्तेमाल करनी है। लेकिन इस मरहले पर जब आपकी फसल तकरीबन 40 दिन से ऊपर गुजर रही होगी तो पोटाश की 9 किलो की एप्लीकेशन भी करनी है और ये पानी में हल पजीर करनी है आपने। कोशिश क्या करें, पानी में हल पजीर पोटाश आप इस्तेमाल करें। और अगर आपने अल्ट्रा बूस्ट नहीं दिया, क्योंकि ये हमारा प्रोडक्ट है तो सारे दोस्त अल्ट्रा बूस्ट दे भी नहीं रहे होते, तो फिर आपने यहाँ पर सल्फर जो है ये 2 kg इस्तेमाल करना है। अगर आपने अल्ट्रा बूस्ट इस्तेमाल नहीं किया तो सल्फर 2 kg 80% वाला इस्तेमाल करना है। 50 दिन के बाद जब आपकी फसल मरहले में दाखिल होती है तो ये होता है बल्ब की डेवलपमेंट का मरहला, यानी इसके बाद फिर पौधे ने जो कद करना है वो कर लेना है इन दिनों में। बाकी ग्रोथ तो चलती रहेगी, लेकिन जो जिस्म बनाना है अपना वो 45 से 50 दिन से पहले पहले इसने बना लेना है। यानी जो खाद आपने देनी है नाइट्रोजन फास्फोरस वो दे दिया आपने, पोटाश की भी एक 9 किलो की एप्लीकेशन आपने कर दी। इसके बाद आपने जो खाद देनी है वो पोटाश देनी है सिर्फ, ये की पॉइंट है। यही चीज़ है जो आपको मोटे प्याज लेने में मामन साबित होगी। अगर आप चाहते हैं कि प्याज का साइज बड़ा ज़बरदस्त किस्म का हो, एक ये क्रिटिकल डोज ह्यूमिक एसिड रेजोफास ट्रैकोडर्मा और सल्फर की, और एक एप्लीकेशन 50 दिन के बाद पोटाश की, वो भी 3 किस्तों में 8-8 किलो की, यानी 25 किलो वाला बैग आपने इसके बाद देना है। यहाँ पर नाइट्रोजन नहीं देनी, अगर ज़रूरत पड़े तो फास्फोरस की आप 4 से 5 किलो की एप्लीकेशन कर सकते हैं। 50 दिन के बाद आपकी फसल को सिर्फ पोटाश चाहिए, पोटाश के अलावा कुछ भी नहीं चाहिए। इसके बाद आखिरी जो हार्वेस्टिंग होगी, हार्वेस्टिंग से 15 दिन पहले आपने सिंजेंटा का स्प्रे कर लेना है, इससे शेल्फ लाइफ बढ़ती है। और प्याज की स्टोरेज जब आप करते हैं तो उस पर बीमारियों का अटैक ज़रा कम आता है, गलता सड़ता कम है। यानी शुरू में जब आपने स्टार्ट लिया है तो उस वक्त आपने जड़ी बूटियों के लिए ऑक्सीफिन का स्प्रे बेस मैंने बताई है ज़रूरी है, फर्टिलाइजर प्लान में बता दिया है, और आखिर में एक फंजीसाइड का स्प्रे सिंजेंटा का जो अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं इसका स्प्रे करना है। इससे क्या होगा कि प्याज जब आप पटाई करेंगे तो उसके बाद गले सड़ेगा नहीं, स्टोरेज इसकी बढ़ जाएगी, ज़्यादा इसकी केयर नहीं करनी पड़ेगी आपको। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि प्याज का जो फर्टिलाइज़र प्लान आपको दिया है ये आपके लिए बड़ा हेल्पफुल साबित होगा। इसमें मैंने कोशिश की है कि इंटरनेशनल लेवल पर जो पोटाश की अहमियत है और इंटरनेशनल लेवल पर जो रिसर्च हुई है जिससे ये पता चला है कि प्याज का साइज़ अगर दुगना लेना है आपने तो फिर पोटाश आपने लाजमी देनी। जैसे धान की फसल को 50% मुंजर निकलने पे हम 12 किलो पोटाश दे रहे होते हैं, ऐसे ही 25 किलो पोटाश 3 किस्तों में आपने 50 दिन के बाद देनी होती है। इससे क्या होता है, ये आप 2 किस्तों में भी दे सकते हैं, क्योंकि जो अब हम अगस्त सितंबर में फसल लगा रहे हैं इसको 50 दिन के बाद पानी की भी कम जरूरत पड़ेगी, धुंध का टाइम होता है, वतर ही नहीं आता, तो आप पोटाश 2 किस्तों में भी दे सकते हैं। और अगर किसी दोस्त को अपना फर्टिलाइजर प्लान डिजाइन करवाना हो अपने पौधों के हिसाब से, प्लांट पॉपुलेशन के हिसाब से, तो वो अपनी फी पे करके हमसे व्हाट्सएप ग्रुप पे रब्ता कर ले, हम उनको फर्टिलाइजर प्लान डिजाइन भी कर देंगे। अल्लाह ताला आपका हामी और नासिर हो। शुक्रिया किसान, शुक्रिया पाकिस्तान, वस्सलाम।